ना, माता पिता भी परेशान रहते हैं। तो ऐसे बच्चों को क्या करना है, उम्र के हिसाब से, अगर छोटा बच्चा है तो 2-3 बूंद आप अदरक का रस ले लें और आधी चम्मच शहद में मिला करके चटा दें बच्चे को। थोड़ा बड़ा है तो 5-6 बूंद अदरक का रस और 1 चम्मच शहद, और बड़ा है तो 10 बूंद अदरक का रस और शहद। 10 बूंद से ज्यादा अदरक का रस नहीं लेना एक समय पर, ठीक। तो इससे बच्चों को कफ वगैरह नहीं होगा। सोचो, इन रोगों का निवारण डॉक्टर लोग भी नहीं कर पाते, हार मान जाते हैं, और हमारे ऋषि मुनियों ने पहले से ही हमको युक्तियां दे रखी हैं।